बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम तब्दील होने के फ़ौरन बाद ज़ुकाम खांसी बहुत आम है। बुखार तो ऐसे भी 3-4 दिन बाद ठीक हो जाता है, लेकिन खांसी जो है वो काफ़ी अरसे तक बरकरार रहती है। ज़्यादा दवाइयाँ इस्तेमाल करना सेहत के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए आप घर पर खांसी का शरबत बनाएं जो कुदरती है और आपको फौरी आराम देगा। इसके लिए मैंने ले लिया है 2 गिलास पानी का। इसके अंदर हाफ बाउल जो है वो आप डाल लें पुदीने का, और आपने अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लें। उसको छीलने के बाद आप इसी में छोटा काट कर इसके अंदर डाल लें। पानी को आपने इतना पकाना है कि आपका ये पानी जो है वो आधा रह जाए, यानी मैंने 2 गिलास पानी डाला था तो इतना मैंने पकाया है कि ये आपका बन जाए 1 गिलास पानी। अदरक का जायका गर्म होता है, ये फेफड़ों के अंदर मौजूद बलगम को नरम करता है और इसे हटाने का काम करता है। पुदीना खांसी के दौरान गले में जलन को कम करने में मदद देता है। ठंडा होने के बाद आपने इसको छान लें। छानने के बाद आपने इसमें 1 चम्मच डालना है शहद का। इसको आपने कैसे इस्तेमाल करना है, दिन में 2 बार आपने ले लेना है 1 चाय का चम्मच इसी शरबत का, और अगर आपने बच्चों को देना है तो सिर्फ आपने दिन में 1 बार 1 चाय का चम्मच देना है। इसको आप बनाने के बाद किसी भी शीशे के जार में 2 से 3 हफ्तों तक फ्रिज में रख सकते हैं। ये शरबत आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा, आपकी खांसी को आराम देगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।